क्लाउड से वो सामने के माउंटेन से बोल के ना आ रहा है या धुआं ऐसा ऊपर आ रहा है। यहाँ पे तो देखिए, ये वीडियो में देखिए। हाँ राइट, उसमें ज़्यादा सही रियलिस्टिक लग रहा है। लग रहा है वहाँ से। वॉल्केनो में नहीं, उसके जो वेपर्स निकल के